नमस्कार दोस्तों, राजस्थान मौसम ताज़ा समाचार में आप सभी प्रदेशवासियों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान मौसम से जुड़ी इस चैनल पर बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारियां आप तक पहुंचाई जाती हैं। इसी के साथ में आपको बता दें, राजस्थान के सीकर शहर सहित जिले के कई इलाकों में देर रात करीब 3 बजे शुरू हुई बरसात का दौर दोपहर 12 बजे तक जारी रहा, जो अब भी कई इलाकों में हल्की तो कहीं मध्यम गति की बरसात के रूप में देखा जा रहा है। रुक रुक कर 9 घंटे तक रिमझिम तो कहीं पर भयंकर बरसात से कई निचले इलाकों में पानी भर गया है, जो राहगीरों के साथ स्थानीय लोगों के लिए भी परेशानी का सबब बन गया है। पानी घरों में घुसने से लोगों के घरों में सामान उनमें तैरने लगे हैं। हालांकि दोपहर 12 बजे सीकर शहर में धूप खिलने से अब मौसम साफ हो गया है, पर बाजाजा रोड, पुराना दुजोत गेट, नवलगढ़ रोड व राधा किशनपुरा इलाके में पानी भराव अब भी लोगों की समस्या बना हुआ है। बरसात से कई इलाकों में बिजली भी नहीं आ रही है। दोस्तों, आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिए। इधर मौसम विभाग ने जिले में आगे भी बरसात की संभावना जाहिर की है। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के अनुसार जयपुर, दौसा, टोंक, सीकर, झुंझुनू, चूरू, बीकानेर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, जैसलमेर, बाड़मेर, जालौर, नागौर, जोधपुर, पाली, अजमेर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, सिरोही जिलों और आसपास के क्षेत्रों में कहीं कहीं पर मेघ गर्जन व आकाशीय बिजली के साथ हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। इस अवधि के दौरान श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, सीकर, झुंझुनू और बीकानेर जिलों में कहीं कहीं मेघ गर्जन, आकाशीय बिजली तथा 1 या 2 स्थानों पर तेज बारिश के दौर की संभावना मौसम विभाग के द्वारा व्यक्त की गई है। आपको बता दें, खाटू श्याम जी, पलसाना, रानोली व रींगस के आसपास भी झमाझम बरसात हुई है। यहाँ बरसात सुबह 8 बजे शुरू हुई, जो तेज गति से शुरू होकर रुक रुक कर जारी रही। आप सभी राजस्थान वासियों को जानकर खुशी होगी कि अब राजस्थान के पश्चिमी जिलों जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, नागौर, पाली, गंगानगर, चूरू इन जिलों में भी मानसून सक्रिय हो रहे हैं और यहाँ पर भी आपको बरसात देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों, ये थी पूरी जानकारी। इसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए अभी ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें तथा राजस्थान के किस जिले से आप वीडियो देख रहे हैं कॉमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। राजस्थान मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के द्वारा जो भी अपडेट आती हैं वो ही हमारे चैनल पर आपको बताई जाती हैं।